नमस्कार वेलकम टू स्टडी फैक्ट्स। एवं खराब रास्ता नियाजिव इंजीनियर एवं ऑफिशियल्स को ऊपर एक्शन। आपण सब बेले सुनिथिबे रोड ब्रिज बा कोनोसी कंस्ट्रक्शन रे खराब आसिले कॉन्ट्रैक्टर को ऊपर निया जाय एक्शन। किंतु रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज तरफरु रोड रो क्वालिटी को इम्प्रूव करिया पई गोटे नुआ स्टेप निया जायछि। हाँ, टॉपिक आरंभ करने पूर्व आपण गोटे क्वेश्चन मु भावुची आपण समस्ते आंसर करें। वर्तमान भारत रो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज रो मिनिस्टर किए कमेंट सेक्शन रे जणांतु। रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज तरफ गोटे न्यू सर्कुलर रिलीज करा जायछि जोंथरे कहा जायछि NHAI एंड NHIDCL रो इंजीनियर्स एवं ऑफिशियल्स को ऊपर मेजर किंबा माइनर एक्शन निया जिवो जदि सेमाने 3 थररु अधिक निज कार्य नेग्लिजेंस किंबा तांको अंडर कंस्ट्रक्शन रे कोनोसी भी फेल्युअर देखा मिले। सेथिपाई ऑफिशियल्स को प्रोजेक्ट ऊपर नजर रखिबा को हेबो जेपरि कंस्ट्रक्शन रे कोनोसी भी त्रुटि देखा न मिले। एहा सहित मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज हैज इशूड ए नंबर ऑफ गाइडलाइंस फॉर स्ट्रिक्ट क्वालिटी एश्योरेंस एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑन रोड एंड ब्रिज वर्क्स। तेणु प्रोजेक्ट ऑफिसर इन चार्ज को ऑन साइट रे टेस्ट करने सहित लैब रे सैंपल को चेक करने को हेबो। हाँ, जदि प्रोजेक्ट 300 कोटी रु कम हेतिबो प्रोजेक्ट डायरेक्टर एवं रीजनल ऑफिसर मंथली इंस्पेक्शन करिवे एवं जदि प्रोजेक्ट रो वैल्यू 300 कोटी रु अधिक हेतिबो बा मेजर ब्रिज रे कंस्ट्रक्शन हेउतिबो ऑफिसर्स को मास को 2 थर मध्य चेक करने को हेबो। एवं मु कहि रखे यह पूर्व नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया नेशनल हाईवे रो कंस्ट्रक्शन बा मेंटेनेंस समय ड्रोन द्वारा रिकॉर्डिंग को बाध्यतामूलक करिसेंती। दिस इज द एंड ऑफ द टॉपिक। हाँ, क्वेश्चन आंसर करिया भूलिबेनी। हैव अ गुड डे।